दोस्तों, आज हम हवाई का सोलो फैन है उसको रिव्यू कर रहे हैं। आप देखिए, ये ब्लोअर बेस फैन है और वेरी स्लीक और कॉम्पैक्ट डिजाइन है। इस फैन में 1400 आरपीएम की मोटर है। इट हैज गॉट 3 स्पीड। आप इसको ऐसे और ऐसे भी मूव कर सकते हैं। नाइस लेस है, फिंगर प्रूफ है, इसमें फिंगर नहीं जा सकते, इसके लिए हम बोलेंगे इसको फिंगर प्रूफ है। और बहुत हैंडी है उठाने के लिए। इसे दे हैव प्रोवाइडेड अ हैंडल जिससे आप इसको इजी मूव कर सकते हैं। ये जो फैन है, एक काउंटर के लिए, किचन के लिए, बच्चों के रूम के लिए और पूजा रूम के लिए, एसी रूम में काफ़ी यूजफुल है। और दिस इज अवेलेबल ऑन अमेजन एंड उनकी जो वेबसाइट है www.havai.in।